जब रावण ने मां सीता का अपहरण किया था तो जटायु ने मां सीता को बचाने के लिए रावण से युद्ध किया। युद्ध में जटायु का एक पंख कट जाने व घायल होने से वह मां सीता को बचाने में असमर्थ हो गया था। वह घायल अवस्था में ही नीचे गिर गया। बाद में भगवान श्री राम व लक्ष्मण को मां सीता के बारे में बताते हुए अपनी अंतिम श्वास ली। लेकिन आज जटायु के वंशज विलुप्ति की कगार पर पहुंच चुके हैं।